जिनकी हड्डियों से आती है कटकट की आवाज, उनके लिए मैं आपको उपाय बता देता हूं। सफेद तिल, अलसी और कलौंजी, ये तीन औषधियां बहुत फायदेमंद हैं वात संबंधित और हड्डियों से संबंधित रोगों के लिए। किस तरह से सेवन करना है वह बताने से पहले, अगर आप सच्चे दिल से आयुर्वेद की कदर करते हैं तो वीडियो को लाइक करके हमें फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आप सभी से आशा करता हूं कि आपका कोई भी सवाल किसी भी बीमारी से संबंधित होगा तो आप नीचे लिखकर अवश्य पूछेंगे, ताकि मैं आप सभी का जवाब दे सकूं। तो अवश्य पूछें। कलौंजी, अलसी और सफेद तिल को बराबर मात्रा में, आधे आधे चम्मच की मात्रा में रात भर मिट्टी के बर्तन के पानी में भिगोकर रख दीजिए। सुबह उठकर इस पानी को पी लीजिए और साथ में कलौंजी, अलसी और सफेद तिल को भी चबाकर खा लीजिए। जोड़ों और घुटनों का दर्द, हड्डियों से कटकट की आवाज आना, हाथ पैर, कमर, पीठ का दर्द होना जड़ से खत्म हो